दोस्तों अगर आप भी एक नेक्सॉन ओनर हैं तो आपको भी पता होगा जो ये एयरबैग की बेजिंग वाले जो यहाँ पे जो पैनल्स है छोटे छोटे, इनमें से काफ़ी ज़्यादा रैटलिंग साउंड आता है। जैसे कि देखो सुनना, ये इस तरह का। तो ये काफ़ी इरिटेटिंग लगता है गाड़ी को ड्राइव करते टाइम, लेकिन मैंने इनका एक छोटा सा सोल्यूशन निकाला है, वो मैं आपको दिखाता हूँ। कुछ इस तरह इनको नाखून से पकड़ के या किसी पेचकस या कोई सीजर से पकड़ इनको बाहर निकाल लें, और इनके ये वाले जो नक्के हैं, एक इधर प्लस एक थोड़ा बाहर निकाल के एक इधर, इनके ऊपर ये जो टेप है इलेक्ट्रिसिटी वाली, ये टेप इनके ऊपर अप्लाई कर देनी है। ये देखिए मैंने इस साइज की टेप ली है और इसके ऊपर इसको राउंड राउंड करके इसके ऊपर लपेट दूंगा। और अगर आप यहाँ लगे हुए पे नहीं लगा पा रहे तो आप इसको थोड़ा सा पुल करेंगे तो थोड़ा सा देखो ये इस तरह का कुछ इसमें नक्का है, इनको इस तरह से करके वापस भी डाल सकते हैं, तो ये ऐसे खींचने पे बाहर भी आ जाएगा, तो आराम से इसके ऊपर टेप लगा सकते हैं। ये देखिए मैंने कुछ इस तरह से टेप ली है और ये इसके ऊपर रख के इसको इस तरह से इसके ऊपर अप्लाई कर देना है। इसको देखो इस तरह से इसके ऊपर लपेट देना है, जिससे कि इसकी थोड़ी सी मोटाई बन जाएगी और जो होल है वहाँ का उसमें हिलेगा नहीं। ये देखिए कुछ इस तरह से यहाँ लपेटी है, कुछ इस तरह से यहाँ लपेटी है। तो चलो इसको वापस से फिट करते हैं। देखिए ये वाला जो इसका फेस है, इसको इस तरह से अंदर की तरफ बस पुल कर देना है, बस वो अंदर लग गया, अब नहीं निकलेगा बाहर वो। अब इसको आराम से थोड़ा सा प्रेशर डाल के थोड़ा टाइटली अंदर दबा दो। अब देखिए पहले इस टक टक की आवाज़ आ रही थी, अब एकदम थोड़ा एकदम भर गया अंदर से, हिल नहीं रहा। अब ये हिलेगा नहीं, पहले हिल रहा था।